About my product is robust cables and connectors। ये मैं लाने का कारण है कि अभी जो मिलिट्री फोर्सेस है या नेवल है या गवर्नमेंट PSUs है या एयरक्राफ्ट है, वहाँ पर सब में स्पेशलाइज्ड केबल्स और स्पेशलाइज्ड कनेक्टर लगते हैं। तो मैं खुद मैन्युफैक्चर करने के भी प्लान्स कर रहा हूँ और जो मुझे इतने सालों का एक्सपीरियंस आया है उसके सपोर्ट से मैं अपने इंडियन बेस को और अच्छे तरीके से सपोर्ट कर पाऊंगा और वहाँ पर जितना हो सके उतना मेरी तरफ से मैं सपोर्ट करने की कोशिश करूँगा। माई प्रोडक्ट इज़ एलिजिबल इन एवरी सेक्टर ऑफ गवर्नमेंट और डिफेंस और एनी सेक्टर वेयर एवर कनेक्टर्स एंड केबल्स आर रिक्वायर्ड, आई एम ऑलवेज अवेलेबल। हम कोशिश करेंगे कि भारत इसमें आत्मनिर्भर हो। So we want to deliver the goods which need not to be imported. We want to produce here itself and serve our nation.